इनके शोहर डेढ़ साल से बैरून मुल्क काम की गर्ज़ से मुकीम है और डेढ़ साल से वो अपने घर नहीं आए हैं और ना ही बीवी से हम बिस्तरी हो सकी वो पूछती हैं कि मेरे शोहर मुझसे वीडियो कॉल पर बात करते हैं अक्सर बातों बातों में हम दोनों के जज्बात भड़क उठते हैं और वो मुझसे कपड़े उतारने शर्मगा दिखाने पस्तान दिखाने की जिद करते हैं और खुद भी भराना हो जाते हैं और फिर जज्बात भड़क उठते हैं तो क्या ऐसे में हम अपने हाथ से डिस्चार्ज कर सकते हैं तो आइए इसका जवाब जानते हैं सवाल चूंकि एक हकीकत पर मबनी है और ऐसा होना आज की मीडिया के दौर में आम बात है क्योंकि मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे को देख रहे होते हैं तो जज्बात भड़क जाना या शहब बेकाबू हो जाना एक फितरी बात है इस सवाल में सबसे पहली बात तो यह है कि मियाँ बीवी एक दूसरे को भराना देखते हैं अगर शरीयत के अतबार से मियाँ बीवी एक दूसरे को बेलिबास देखते हैं तो ऐसा करने में गुनाह का अंसर शामिल नहीं यानी इस अमल से इनको गुना नहीं मिलता लेकिन चूंकि वो एक दूसरे को छू नहीं सकते जिस बात को ठंडा नहीं कर सकते तो ये अमल किस कदर शक में डालता है हालांकि मिया बीवी को एक दूसरे का लिबास कहा गया है और इनको एक दूसरे के जिस्म की हर जगह हर चीज देखने का पूरा पूरा हक है लेकिन इसको देखने के बाद छूना और फिर जो शेवत सर चढ़ जाती है इसको ठंडा करना भी मिया बीवी का फर्ज है अब जबकि मर्द गैर मुल्क में है बीवी से बहुत दूर है तो यकीन वो अपने हाथ से अपने जिसम से और जिनसी अमल के बिना एक दूसरे को कैसे मुतमिन कर सकते हैं वीडियो में बरना देखने से जज्बा से भड़क सकते हैं और किसी गुना का मर्तकब कर सकते हैं। तो वीडियो कॉल पर मियाँ बीवी एक दूसरे को देखने से यकीन ही गुना होगा ऐसा करना बिल्कुल चॉइस नहीं है। अगर किसी खातून का शोहर गैर मुल्क में या किसी भी सूरत में इसके पास मौजूद नहीं है तो इसको हतमकान कोशिश करनी चाहिए कि वो सेक्सी गुफ्तु ना करें बल्कि बात को पॉजिटिव वे में करें अपने घरेलू हालात डिस्कस करें बच्चों की शोहर की रहन सहन की बातें करें ना कि नहवत की गर्ज से नंगी बातें करना शुरू कर दें ऐसा करने से जज्बात बेकाबू होंगे और बात पर मुर्जनी और हाथ से डिस्चार्ज होने तक पहुँच जाएगी और हाथ से डिस्चार्ज होना गुना और एक बुरा अमल समझा जाएगा जिससे शरीयत ने मना फरमाया है कुछ लोग उजर पेश करते हैं कि अगर हाथ से डिस्चार्ज ना करें तो फिर जना की तरफ से रुकबत होगी तो कम अज कम जना से तो बचते हैं ऐसा करके तो भाई इस्लाम ने सबर रखने का कहा है और जो सब्र रखते हैं अल्लाह पाक उनकी मदद भी करते हैं ज्यादा शेवद आने पर सहाबा कराम को रोजा रखने की तलकिन की जाती थी वाहिद रोजा ही है जिससे इंसान की शहब पर काबू पाया जा सकता है अगर जना से बचने के लिए मुझनी कर ली जाए या उंगलियों का इस्तेमाल कर लिया जाए तो ऐसे में क्या होगा आपने बड़े गुनाह से बचने के लिए इससे जरा सा छोटा गुनाह कर लिया जबकि मुझदनी भी सखेरा नहीं बल्कि कपेरा गुनाहों में ही आएगी नबी करीम सलाम